राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ कान्हा जी की कृपा से आप सभी अच्छे होंगे। आज लड्डू के गिफ्ट ओपन करेंगे। तो फर्स्ट गिफ्ट लड्डू के भैया ने गिफ्ट किया है। तो लड्डू के भैया ने लड्डू को क्या दिया है देखते हैं। वाओ, लड्डू के भैया ने लड्डू को चांदी की मुरली गिफ्ट की है। तो लड्डू जी तो बहुत खुश हैं। एंड हमारे घर में 3 लड्डू गोपाल जी हैं। हमने तीनों को सेम मुरली गिफ्ट की है और लड्डू जी बहुत खुश हैं आज तो। एंड सेकंड गिफ्ट देखते हैं। लड्डू की छोटे वाली सिस्टर ने लड्डू को गिफ्ट किया है। तो देखते हैं लड्डू की सिस्टर ने लड्डू को क्या गिफ्ट में दिया है और देखते हैं आज। लो जी, ये क्या है इसमें? लड्डू के लिए ड्रेस एंड उनके खाने का सामान। और देखते हैं लड्डू को तो येलो कलर की ड्रेस मिली है। लड्डू बहुत खुश हो रहे हैं आज तो। वाओ, लड्डू 2 ड्रेसें मिली लड्डू को एंड कैंडीज़ और चॉकलेट, टॉफ़ी एंड नमकीन। वाओ, लड्डू तो बहुत ज़्यादा खुश हो रहे हैं आज तो। एंड ये थर्ड गिफ्ट है जो लड्डू की एक और सिस्टर ने लड्डू को गिफ्ट किया है। एंड ये देखते हैं लड्डू को आज इसमें क्या मिला है। इसको ओपन करेंगे। इसके अंदर लड्डू के हैं बर्तन जो इसमें लड्डू जी खाना खाएंगे। वाओ, कटोरी, चम्मच, गिलास एंड उनकी प्लेट। अब भी आता है फोर्थ गिफ्ट। ये भी लड्डू की बड़े वाली सिस्टर ने उसको गिफ्ट में दिया है। लड्डू जी इसके अंदर क्या हो सकता है? वाओ, लड्डू के लिए गौ माता। वाओ, और ये फिफ्थ गिफ्ट जो लड्डू के मामा एंड मामी ने दोनों ने गिफ्ट किया लड्डू को। लड्डू जी देखने के लिए बहुत एक्साइटेड हैं कि इसके अंदर क्या हो सकता है। वाओ, लड्डू जी परफ्यूम। चलो लड्डू को थोड़ा सा लगा भी देते हैं परफ्यूम। और ये ड्रेस और ये मुकुट लड्डू की मामी ने लड्डू को गिफ्ट किया है। और ये एक और गिफ्ट लड्डू की मामी ने दिया है। ये लड्डू का 6th गिफ्ट है जो लड्डू की चाची ने गिफ्ट किया लड्डू को। और इसके अंदर क्या है लड्डू जी? वाओ, मॉस्किटो नेट। वाओ लड्डू जी। एंड ये लड्डू की नानी ने लड्डू को 100 रुपीज़ दिए और मौसी ने लड्डू को दिए हैं 100 रुपीज़। और ये लड्डू की दीदी ने मैंने लड्डू को गिफ्ट किया लड्डू जी की कृपा से ही। और लड्डू जी आपको कैसा लगा आपकी दीदी का गिफ्ट? अब लड्डू जी इसमें दूध पिया करेंगे। एंड आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। राधे राधे।